إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں، حاضرین جمعہ اور باعزت پردہ نشین خواتین اسلام، تمام قسم کی تعریف، بڑائی، بزرگی، کبریائی، حمد و ثنا صرف اور صرف اللہ رب الجلال کے لیے لائق و سزاوار ہے، جس نے ہم انسانوں کو اس دنیا میں بھیجا، ہماری رہنمائی کے لیے انبیاء اور رسول کے ساتھ ساتھ کتابیں بھی نازل فرمائی. درود و سلام ہو تمام انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام پر، اور محمد مصطفیٰ صلوات اللہ وسلامہ علیہ پر، جن کی پوری زندگی ہمارے لیے نمونہ ہے. ہر ایک کام، ہر ایک عمل جن کو ہم اپناتے ہیں، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بتلایا ہوا طریقہ اور ان کا راستہ ہے. حضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے سورۃ الحشر کی وہ مشہور آیت کریمہ پڑھی ہے، جس کو آپ نے بارہا سنا ہوگا. اللہ نے فرمایا: لو انزلنا هذا القرآن على جبل، اگر ہم اس قرآن مجید کو کسی پہاڑ پہ نازل کرتے، کسی پہاڑ پر اتارتے، تو اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں: لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، قرآن کو پہاڑ پر نازل کرنے کے بعد آپ اس پہاڑ کی کیفیت کو دیکھتے کہ وہ اللہ کے ڈر سے جھک گیا ہوگا، اللہ کے ڈر سے پست ہو گیا ہوگا، اللہ کے خوف میں چور چور ہو گیا ہوگا. لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. یہ سب مثالیں ہم لوگوں کو اس لیے پیش کرتے ہیں، اس لیے ہم بیان کرتے ہیں تاکہ لوگ سمجھیں، عقل رکھتے ہوئے لوگ عقل مندی کے ساتھ سوچیں، سمجھیں، اور ان مثالوں کے ذریعے سے جو بات سمجھائی جا رہی ہیں اس سے سبق حاصل کریں. اللہ سبحانہ و تعالی نے ارشاد فرمایا. سورۃ الحشر کی یہ مشہور آیت کریمہ ہے، جس میں اللہ سبحانہ و تعالی نے قرآن مجید سے متعلق بہت عظیم بات کہی ہے، اور فرمایا کہ قرآن کا مقام اتنا بڑا، قرآن کا مرتبہ اتنا بڑا، قرآن اتنی بڑی کتاب ہے کہ اتنا بڑا پہاڑ جو دکھنے میں اتنا بڑا لگتا ہے، اس کی مضبوطی کے کیا کہنے، اتنے اندر زمین میں وہ دھسایا ہوا ہوتا ہے، مگر پھر بھی قرآن اگر پہاڑ پہ نازل کر دیا جاتا تو پہاڑ بھی اس کو سنبھال نہ سکتا تھا. اس آیت کریمہ کی تفسیر میں امام بغوی رحمت اللہ علیہ نے ایک بہت اچھی بات لکھی ہے. امام بغوی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں: لو جعل فی الجبل تمیز، اگر پہاڑ کو عقل دے دی جائے، پہاڑ کو سمجھ بوجھ دے دی جائے، اگر پہاڑ کے اندر دیکھنے، سمجھنے اور غور و فکر کا مادہ دے دیا جائے، وانزل علیہ القرآن، اور قرآن کو اس کے بعد پہاڑ پہ نازل کیا جاتا، تو آپ دیکھتے تھے، تو یہ مشاہدہ کیا جا سکتا تھا، لخشع وتشقق وتصدع من خشية الله مع صلابته ورزانته. تو پہاڑ کو جو اتنا بڑا دکھتا ہے، اپنی مضبوطی میں اپنی ایک مثال قائم کی ہوئی ہے پہاڑ نے، اس کے باوجود قرآن کا وہ مقام ہے، قرآن اتنی بڑی عظیم کتاب ہے کہ اتنا بڑا پہاڑ ہونے کے باوجود، اتنا مضبوط
मजबूत होने के बावजूद भी वो कुरान को संभाल ना सकता था। कुरान की हैबत उतनी बड़ी है कि वो कुरान को अपने अंदर समो नहीं सकता था। इसीलिए अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने कुरान को पहाड़ पर नाजिल नहीं फरमाया। इमाम बगावी रहमतुल्लाह अली ने समझाया हम लोगों को कि पहाड़ के पास अक्ल नहीं है, पहाड़ के पास समझने का मादा नहीं है, मगर ये चीजें अल्लाह पहाड़ को देते और उसके बाद कुरान मजीद नाजिल करते तो पहाड़ रेजा रेजा हो जाता, चोर चोर हो जाता। क्यों? इसकी वजह क्या है? कुरान मजीद में जो अहकाम बताए गए हैं, जो फरमुदात अल्लाह सुबहानहु व तआला ने हमको बताए हैं, जो बशारतें, जो अजाबात, जो खुशखबरियां और जो वईदें अल्लाह सुबहानहु व तआला ने कुरान मजीद में उतारी हैं, पहाड़ इनको बर्दाश्त नहीं कर पाता था। लेकिन अफसोस है उस इंसान पर जिसको अल्लाह ने अक्ल दी है, कुरान उतारा है इंसानों पर, मगर कुरान उनके जहनों में समझा नहीं जाता, उनके दिलों में उतरा नहीं जाता। इमाम बगावी रहमतुल्लाह अलैह ने आखिर में अफसोस का इजहार करते हुए उम्मत मुस्लिमा से खिताब फरमाया था, हाज़िरीन जुमा, ये दुनिया दारुल अमल है, यहाँ हमें सिर्फ और सिर्फ अमल करना है। बदला दुनिया में मिले के ना मिले, आखिरत में मिलना जरूर तय रखा है अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने। ये सिर्फ दारुल अमल है, यहाँ सिर्फ अमल अमल ही होगा। अल्लाह ने फरमाया मन काना युरीदु हर्कल आखिरत नज़िद लहू फी हर्कि, अमल के जरिए से जो इंसान आखिरत तलाश करता है हम उसको अमल में आगे बढ़ाते हैं और उसकी आखिरत की खेती को बड़ी कर देते हैं। और मन काना युरीदु हर्कल दुनिया नुतीहि मिन्हा, जो दुनिया में आने के बाद अल्लाह ने जो मकसद है दुनिया बताया कि वो जन्नत हासिल करना है, अल्लाह की इबादत करना है, मगर दुनिया में आने के बाद वो दुनिया का होके रह जाता है, दुनिया चाहता है, सुबह हुई तो दुनिया, शाम हुई तो दुनिया। तो अल्लाह ने फरमाया वमन काना युरीदु हर्कत दुनिया नुतीहि मिन्हा, दुनिया चाहते हो तो मैं दुनिया दे दूंगा, वमा लहु फिल आखिरति मिन नसीब, आखिरत में उसका कोई अजर सवाब नहीं है, आखिरत में उसके लिए कोई अजर सवाब की उम्मीद नहीं की जा सकती। अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने अपना एक उसूल बता दिया, यहां हम जितनी नेकियां हासिल कर सकते हैं, जितने ज्यादा नेक काम हम हासिल कर सकते हैं, हमें ज्यादा से ज्यादा करनी चाहिए, क्योंकि जितने हमारी नेकियां होंगी, जितने हमारे नेक काम होंगे, जितने हमारे सवाब वाले आमाल होंगे, इन्हीं की बुनियाद पर हमारा जन्नत और जहन्नम का फैसला तय किया जाएगा। अगर हमारी नेकियां ज्यादा हैं तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला के फज़्ल और करम से जन्नत में दाखिला मिलेगा, अगर हमारे गुनाह ज्यादा हैं तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला के अदल व इंसाफ के बाद हमारे इन गुनाहों की वजह से अल्लाह सुब्हानहु व तआला हमें जहन्नम रसीद करेंगे। तो इसीलिए हमें ज्यादा से ज्यादा नेक जमा करने की ख्वाहिश और जमा करने के जो रास्ते हैं उनको ढूंढना चाहिए, और जो अमल करके जिस अमल के जरिए से हम बहुत सारी नेकियां जमा कर सकते हैं, उन अमल की खोज करके, उन आमाल की खोज करके उन आमाल को ज्यादा से ज्यादा करना चाहिए। आपको याद होना चाहिए इसी मेंबर से गुज़िश्ता खुतबे में मैंने आपके सामने कुरान मजीद से मुतालिक बहुत सारे हुकूक रखे, उनमें एक बात मैंने ये बताई थी कि इंसान पर यह हक है कि वो कुरान मजीद की तिलावत करें, खोले कुरान मजीद को समझने की कोशिश करें। ये हम पर बुनियादी फर्ज और बुनियादी फरीजा अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने हम पे डाला है। इसी बात को आगे बढ़ाते हुए मैं आज आपके सामने तीन ऐसे रास्ते बताऊंगा, तीन ऐसे तरीके बताऊंगा जिन पर अमल करके, कुरान के जरिए से उस पर अमल करके हम लोग दुनिया में बड़ा मकाम हासिल कर तो लेते हैं और आखिरत में अल्लाह सुब्हानहु व तआला के हम बहुत अजर सवाब अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने हमारे रखा है। कुरान की खिदमत, कुरान से मुतालिक जुड़े हुए तीन काम मैं आपके सुपुर्द करता हूं। एक काम दूसरे से ज्यादा आसान और दूसरा तीसरे से ज्यादा आसान है। अपने अंदर हौसला पैदा कीजिए, अपने अज़ाइम को बुलंद रखिए। अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने जो इस्तेदाद, जो ताकत, जो माल, जो सलाहियत अता की है इसके पीछे खर्च कीजिए, क्योंकि ये अमल दिखने में बहुत छोटा नजर आएगा, बहुत मामूली नजर आएगा, बहुत हल्का नजर आएगा और बहुत ही आसान नजर आएगा, मगर इसका अजर व सवाब अल्लाह सुब्हानहु व तआला के दिखने हुए फरिश्ते ही गिन सकते हैं और शुमार कर सकते हैं। किरामन कातिबीन यअलमून मा तफअलून, जो फरिश्ते अल्लाह ने हमारे पीछे लगाए हैं सुबह शाम, जो हम नेकियां और बुराइयां करती हैं, ये बुराइयां करते हैं एक एक चीज महफूज करते हैं। फमन यअमल मिथकाल दर्रतिन खैरन यरा, और हमारी रत्ती नेकी भी जाया नहीं जाएगी, ये अल्लाह का वादा है। इसीलिए
हमारी नेकियां जितनी ज्यादा होंगी जन्नत में दाखिला और जन्नत का हुसूर उतना ही आसान कर दिया जाएगा। हज़रत जुमा कुरान मजीद से मुताल्लिक बहुत सारी बातें आपने सुनी होंगी, वही बातें मैं आज तज़किरी तौर पर आपके सामने याद दिलाना चाहता हूँ। सबसे पहली और बुनियादी बात जो मुझे आज इस खुतबे जुमा में आपके सामने रखनी है वो ये कि कुरान मजीद अल्लाह सुब्हानहु व तआला की किताब है, ये हिदायत की किताब है, लोगों को सही रास्ते पर लाने की किताब है। जो गुमराह लोग हैं उनको गुमराह के अंधेरे से निकाल कर इस्लाम और हिदायत की रोशनी में लाने वाली ये किताब है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसके बहुत फजाइल बहुत अज़ाइम रखे हैं और साथ ही साथ इसको पढ़ के इसको हिफ्ज करके इसको याद करके बेशुमार नेकियां हासिल करने वाली भी ये किताब है। मशहूर हदीस आपने सुनी होगी कि एक हर्फ पढ़ने पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला कम से कम 10 नेकियां अता करते हैं और ज्यादा कितने अता करते हैं अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता। कम से कम अल्लाह सुब्हानहु व तआला 10 नेकियां अता करते हैं। तो जो पहली बात मुझे आपके सामने रखनी है वो ये कि जो आप सरपरस्त हैं, जिनके आप सरपरस्त हैं, जो आपके मातहती में रहते हैं, चाहे वो आपके सगी औलाद हो या फिर आपके रिश्तेदार हो, जिन पर आपका कंट्रोल है, जिनका आप जिन पर आपका इख्तियार है, उन लोगों को कुरान मजीद का हाफिज बनाइए, उन लोगों को कुरान मजीद पढ़ने वाला हिफ्ज करने वाला बनाइए। क्योंकि इसके जरिए से उस बच्चे की दुनिया व आखिरत तो बनेगी ही बनेगी, मगर साथ में आपका जो मकाम मर्तबा अल्लाह सुब्हानहु व तआला के पास होगा उसका अंदाजा आप और हम नहीं कर सकते। अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने बहुत बड़ा वादा उन वालिदैन से किया, उन सरपरस्त हजरात से किया जो अपने बच्चों को और अपने मातहत रहने वालों को कुरान मजीद हिफ्ज कराते हैं और याद कराते हैं। ये सबसे पहली और बुनियादी बात है। आपने वो हदीस सुनी होगी, सही बुखारी और मुस्लिम की हदीस है, नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतबउल मय्यित तलातुन, कि मय्यित के साथ तीन चीजें जाती हैं। नबी ने फरमाया यतबउहु अहलुहु व मालुहु व अमलुहु, उसके अहलो अयाल जाते हैं, उसका माल जाता है, उसका अमल भी उसके साथ कब्रिस्तान जाता है, और लौट के दो चीजें आ जाती हैं और उसका एक अमल ही बाकी रहता है, क्योंकि वो अमल के जरिए से उसके हक में फैसला किया जाता है। दुनियादार लोग कहते हैं कि इंसान उस वक्त तक मालदार नहीं हो सकता जब तक कि वो नींद में भी कमाने ना लग जाए। मतलब क्या, ऐसी जगह वो अपना पैसा लगाए, ऐसी जगह वो इन्वेस्ट करें कि वो सोता है बिस्तर पर मगर उसके बैंक बैलेंस में इजाफा होता चला जाता है। चालाक मोमिन वही हैं, अकलमंद मोमिन वही हैं जो सोते हुए भी चलते हुए फिरते हुए भी नेकियां हासिल कर सकता है। अपने बच्चों को हाफिज़े कुरान बनाकर, अपने बच्चों को कुरान याद दिलवाकर वो इंसान अकलमंद और आखिरत का सबसे बड़ा मालदार इंसान होगा जो अपने बच्चों को हाफिज़े कुरान बनाएगा, जो अपने बच्चों को कुरान याद दिलवाएगा। ज़ाहिरन आपको लगता होगा कि मुश्किल चीज है, अल्लाह का वादा है, अल्लाह ने अपने कलाम से मुतअल्लिक कहा वलकद यसरनल कुरान लिज़्ज़िक्र फहल मिन मुद्दकिर, कुरान को हमने आसान बनाया है, कुरान को हमने आसान बनाया है, उससे बढ़कर एजाज क्या होगा। दुनिया का कितना भी बड़ा मालदार इंसान आ जाए, दुनिया का कितना भी बड़ा इंसान आ जाए, जो इंसान कुरान सबसे ज्यादा याद किया हुआ है उसी को इमामत करने का हक है, उसी को इमामत करने का हुक्म नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया है। दुनिया में आपका मकाम बहुत बड़ा होगा, दुनिया में आपका मर्तबा बहुत बड़ा होगा, आपके पास प्रॉपर्टीज होंगी, आपके पास मालो दौलत होंगी, मगर एक छोटा 7-10 साल का बच्चा ही आपकी इमामत कराएगा, क्योंकि आपका मकाम उससे बड़ा नहीं है, उस बच्चे का मकाम बड़ा है अल्लाह सुब्हानहु व तआला के यहाँ, क्योंकि उसने कुरान मजीद को याद किया है, उसने कुरान मजीद को हिफ्ज किया है, वो कुरान मजीद को याद करता है, उसके पीछे अपना वक्त गुजारता है। मुस्तदरक हाकिम की एक रिवायत है, इमाम हाकिम ने इस हदीस को जिक्र करने के बाद हादा हदीसुन सहीहुन अला शर्ति मुस्लिम कहा, और इमाम अल्बानी रहमतुल्लाहि अलैह ने हसन लिगैरिही कहा। आप अंदाजा लगाइए कम से कम इस फजीलत को सुनने के बाद एक अज़्म और एक हौसला पैदा कीजिए, अल्लाह से दुआएं कीजिए कि हम अपनी औलाद को अपने मातहत रहने वालों को कुरान मजीद का हाफिज बनाएंगे। क़यामत के दिन जब एक इंसान हर एक इंसान एक एक नेकी के लिए तरस रहा होगा,
एक एक नेकी के लिए भाग रहा होगा और एक नेकी हासिल करने के लिए अपने वालिदैन, अपने भाई बहन, अपने बच्चे, अजीज व अकारिब सबको देने के लिए तैयार होगा। सिर्फ ये चाहता है कि मुझे एक नेकी मिल जाए। उस वक्त में, उन हालात में जहां अंबिया भी परेशान होंगे, लाया जाएगा वालिदैन को, उन सरपरस्त हजरात को बुलाया जाएगा और उन पर एक ऐसा लिबास और एक ऐसा ताज रखा जाएगा जिसकी रोशनी सूरज जैसी रोशनी होगी। ये वालिदैन, ये सरपरस्त, उन्हें खुद मालूम नहीं होगा कि ये इतना बड़ा एजाज उन्हें क्यों अदा किया जा रहा है, इतनी बड़ी फजीलत और इन सब लोगों के सामने इतना अजीम लिबास और इतना अजीम ताज उन्हें क्यों पहनाया जा रहा है, उन्हें खुद मालूम नहीं होगा। फरिश्तों से वो पूछेंगे, रब्बुल आलमीन ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बानी जो हदीस में हमें बयान फरमाया, पर वो वालिदैन और वो सरपरस हजरात पूछेंगे, मीमा कुसीना, ये लिबास और ये इतना बड़ा एजाज हमें क्यों पहनाया जा रहा है। जवाब दिया जाएगा, बिअख्दी वलदिकुम अल-कुरान, बिअख्दी वलदिकुम अल-कुरान, तुम्हारे बच्चों ने कुरान मजीद याद किया था, तुम्हारी औलाद ने कुरान मजीद को हिफ्ज किया था, तुम्हारी औलाद ने कुरान मजीद को लाजिम पकड़ा हुआ था, उनकी बदौलत आज तुम्हें इतना बड़ा एहसास दिया जा रहा है। यकीनन इन वालिदैन के सपोर्ट के बगैर बच्चे कुरान मजीद का हिफ्ज नहीं कर सकते, इसीलिए इतना बड़ा एहसास और इतना बड़ा इनाम उन्हें नवाजा जाता है कि पूरे आलम के सामने सारे लोग देख रहे होंगे, जहां एक एक नेकी के लिए और वहां अंधेरा होगा, हम रोशनी के लिए तलाश कर रहे होंगे, रोशनी के लिए भागदौड़ कर रहे होंगे, उस वक्त अल्लाह सुभानहू व तआला ऐसा ताज और ऐसा लिबास पहनाएंगे जिसकी रोशनी सूरज जैसी रोशनी होगी। सुभानअल्लाह, अंदाजा लगाइए कितनी बड़ी फजीलतें, कितनी बड़ी सआदतें अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने उन लोगों के हक में बताई हैं, उन लोगों के हक में सुनाई हैं जो अपने बच्चों को कुरान मजीद हिस्सा करवाने का एहतमाम करते हैं। दुनिया कमाने के बाद, दुनिया जमा करने के बाद आप अपने बच्चों को विरासत में कुछ देंगे या नहीं देंगे खुद आपको नहीं मालूम है, मगर कुरान मजीद को याद करवाने के बाद आपने अपने बच्चों को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विरासत दे दी है। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु कहते हैं, उनसे एक वाकया मरवी है मुअज्जमुल कबीर में, मुअज्जमुल औसत में ये वाकया इमाम तबरानी रहमतुल्लाह अलैह ने जिक्र किया। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु एक मर्तबा आए बाजार में, लोगों के दरमियान खड़े हुए और कहने लगे, या अहले सूक मा अअजज़ुकुम, क़ालू व मा ज़ाका या अबा हुरैरा, आए बाजारियों के दरमियान आकर कहने लगे, तुम्हारी कैसी आजिज़ी है, तुम कितने बड़े नुकसान में हो, तिजारत कर रहे हैं लोग, बाजार में आए हैं अबू हुरैरा और कह रहे हैं कि तुम बहुत बड़े खसारे में हो, तुम्हारा बहुत बड़ा खसारा हो रहा है। सारे ताजिर लोग जो तिजारत कर रहे थे हैरान होकर ताज्जुब से पूछने लगे, क्या हो गया अबू हुरैरा? अबू हुरैरा कहने लगे, वहां नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मीरास बट रही है, नबी की विरासत तकसीम हो रही है और तुम यहाँ बाजार में वक्त गुजार रहे हो। सारे लोग अपनी तिजारत को, कारोबार को छोड़कर भागने लगे, मस्जिद की तरफ दौड़ने लगे। मस्जिद में गए, देखा कि वहां कुछ तकसीम नहीं हो रहा था, वापस बाजार आ गए। दरमियान में अबू हुरैरा फिर से मिल गए, कहने लगे, तुम्हें कुछ मिला मस्जिद जाकर? उन्होंने कहा कि नहीं, वहां कुछ हमें नहीं मिला। अबू हुरैरा ने कहा, मस्जिद जाने के बाद वहां नबी की विरासत तकसीम हो रही है, उसके बाद भी हमको कुछ नहीं मिला? उन्होंने कहा कि नहीं, हमें कुछ नहीं मिला। अबू हुरैरा ने पूछा, क्या तुम वहां कुछ लोगों को देखे जो मस्जिद में बैठ कर कुरान मजीद की तिलावत कर रहे थे, हलाल और हराम की बातें सीख रहे थे, की तालीमात पढ़ रहे थे, पढ़ा रहे थे, क्या तुमने वहां कुछ लोगों को देखा? वो ताजिर लोग कहने लगे कि हाँ, हमने उन लोगों को देखा। उनके बाद इस जवाब को सुनने के बाद अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, वैहकुम फदाक मीरातु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आजिजी है तुम्हारी, क्या नादानी है तुम्हारी, मस्जिद गए तुम, नबी की विरासत तकसीम हो रही है, जो कुरान पढ़ता है, जो कुरान सीखता है, सिखाता है, वो नबी की मीरास को तकसीम करता और कराता है। सुभान अल्लाह, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने दौर के मौजूद लोगों के ज़हन में ये बात डाली कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मीरास अगर चाहते हो तो कुरान मजीद याद करो, अपने बच्चों को याद करवाओ। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह ने इसको हसन कहा है।
भाइयों देखें, जो इंसान जितना अमल करता है उसके हक में अल्लाह सुबहानहु व तआला उतनी ही नेकियां लिखते हैं। कुरान मजीद जब हम पढ़ेंगे इसमें कितनी नेकियां हम हासिल कर सकते हैं हमें इसका अंदाजा नहीं है। और दुनिया में कई किस्म के लोग होंगे मगर सिर्फ दो किस्म के लोगों पर अल्लाह सुबहानहु व तआला ने इजाजत दी है कि हम उनको देख कर रश कर सकते हैं, उनको देख कर हसद कर सकते हैं। मुत्तफक अलैहि रिवायत में नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला हसद इल्ला फितनतैन, तुम हसद और रश्क नहीं कर सकते सिवाय दो लोगों पर। दो लोग ऐसे हैं दुनिया में जिन पर तुम रश्क कर सकते हो और देख कर तमन्ना कर सकते हो काश मुझे भी वो चीजें मिल जाती जो उसके पास है। सबसे पहले नंबर पर नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रजुलुन अल्लमहुल्लाहुल कुरान, रजुलुन अल्लमहुल्लाहुल कुरान, सबसे पहला वो इंसान जिसको अल्लाह ने कुरान मजीद सिखाया है। कुरान मजीद वो पढ़ता है, सुबह पढ़ता है, दोपहर में पढ़ता है, शाम में पढ़ता है, कुरान मजीद की तिलावत हर हमेशा करता है। उसको देख कर तुम ये तमन्ना कर सकते हो काश मुझे भी कुरान मजीद की दौलत मिल जाती तो मैं भी उसकी तरह कुरान मजीद की तिलावत ज्यादा से ज्यादा किया करता था। भाइयों इमाम अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह ने एक कायदा बताया उन सभी वालिदैन के लिए, वो खुशखबरी है। इमाम अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह ने एक उसूल बताया, वो कहते हैं फहादिहि हियल कायदा अल अबवान यसलु इलैहिमा अजरु अमली वलद, कि वालिदैन जहां कहीं भी हो, उनकी औलाद जहां कहीं भी हो, अगर उन्होंने अपने औलाद की नेक तरबियत की, कुरान मजीद पढ़ना पढ़ाना सिखाया, कुरान मजीद हिफ्ज़ाया, तो बच्चे दुनिया के किसी भी कोने में चले जाए उनका अजर व सवाब वालिदैन को पहुंचता ही रहेगा। चाहे बच्चे चाहे जिनकी वो जो औलाद जिंदा है उनके वालिदैन वफात भी पा जाए और वो कब्र में दाखिल भी कर दिए जाए मगर अल्लाह सुबहानहु व तआला बराबर अजर व सवाब उन वालिदैन के हक में पहुंचाते रहते हैं। भाइयों ये आज़्म पैदा करें, ये कोई मामूली नेकी नहीं है, आप इसका अंदाजा नहीं कर सकते। जो अजर व सवाब आपको मिलेगा, आप अपने काम में मशगूल होंगे, आप बिस्तर पर लेटे हुए होंगे, आपका बेटा बैठा पढ़ रहा होगा कुरान मजीद, सारी नेकियां जो आपके बेटे को बेटे के हक में लिखी जाती हैं, मुकम्मल सारी नेकियां, एक नेकी भी कम किए बगैर आपके हक में लिखी जाती हैं, सारी की सारी नेकियां अल्लाह सुभानहू व तआला आपके हक में भी लिखता है जो इसका एहतमाम करते हैं। सबसे पहली और बुनियादी बात जो मैंने आपके सामने कही वो ये कि हमें जो हमारे मातहत लोग रहते हैं, हमारी सगी औलाद हो या हमारे सर हमारे इख्तियार में जिन पर हमारा कंट्रोल है, उन्हें कम अज कम हाफिज कुरान बनाने की कोशिश कीजिए। दूसरी जो बड़ी नेकी कुरान से मुतालिक जो मैं आपको बताने चाहूंगा वो ये कि जिनके जरिए से हम बहुत सारी नेकियां हासिल कर सकते हैं वो ये कि आपकी सगी औलाद नहीं है या आपकी औलाद इतनी बड़ी हो गई है कि वो हिफ्ज के लायक नहीं, तो आप एक काम कीजिए मदारिस में मसाजिद में जिन बच्चों को हिफ्ज कराया जाता है आप उनकी किफालत कर लीजिए, उनके हक में आप पैसा खर्च कीजिए, उनकी मुकम्मल निगरानी आप कर लीजिए। जितना पैसा हमारे पास आए खर्च होता ही होता है इस नेक काम में लगाइए। जो बच्चे आपके पैसे से पढ़ते हैं, जो बच्चे आपके पैसे से फैजयाब होते हैं, आपका खर्च किया हुआ माल रायगा नहीं जाएगा। एक बच्चा अगर सूरह फातिहा भी सीख ले, जिंदगी भर नमाज में सूरह फातिहा वो पढ़ता रहेगा। अंदाजा लगाइए दिन में कितनी मरतबा हम सूरह फातिहा पढ़ते हैं, और वो सूरह फातिहा आपके दिए हुए पैसों से पढ़ा है तो अल्लाह सुबहानहु व तआला मुकम्मल अजर व सवाब आपके हक में लिखते हैं। जो बच्चे मदारिस में पढ़ते हैं, जो बच्चे मसाजिद में आकर कुरान मजीद को हिफ्ज करते हैं, उन पर अपना पैसा खर्च कीजिए, उन पर अपनी दौलत लुटाइए, उन पर अपना फख्र जताइए। मानों में पैसा खर्च करके आप उन पर एहसान नहीं कर रहे हैं, वो जो बच्चे आपको मिल गए ना पैसा खर्च करने के लिए वो आप पर एहसान कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने इतना बड़ा मैदान आपको दिया नेकियां हासिल करने का। दूसरी चीज के जरिए उतनी नेकियां आप हासिल नहीं कर सकते थे। बच्चे सुबह से शाम तक कुरान मजीद खोल के पढ़ते रहते हैं, आप अपने काम में है आराम कर रहे हैं, सारी नेकियां आपके हक में लिखी जाती हैं, बच्चे हकीकी मानों में आप पर एहसान कर रहे हैं। बच्चों की किफालत कीजिए। इस्लाम के बहुत बड़े आलिम दीन हैं शेख मोहम्मद इब्न सालेह अल उसैमीन रहमतुल्लाहि अलैह ने अपने किसी फतवा में ये बात लिखा, वो कहते हैं कि अल्लज़ी यदफ़ु मालहु लितअलीमिल कुरान
وفي الحقيقة معلم للقرآن، کہ جو انسان قرآن کی تعلیم میں، قرآن سیکھنے سکھانے میں اپنا پیسہ خرچ کرتا ہے، حقیقی معنوں میں اس کا مقام و مرتبہ اتنا ہی ہے، اتنا ہی بڑا ہے جو مقام و مرتبہ کے قرآن مجید سکھانے والے کا ہوتا ہے. جو مرتبہ قرآن مجید سکھانے والے انسان کا ہے، وہی مقام و مرتبہ اس انسان کا بھی ہے جو قرآن مجید سیکھنے سکھانے والی جگہوں پر اور ان بچوں پر اپنا پیسہ خرچ کرتا ہے. تیسری جو بات میں آج آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اگر آپ کے پاس اتنا پیسہ بھی نہیں ہے کہ آپ ایک بچے کی کفالت کر سکتے ہیں، اگر آپ کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے تو کم از کم قرآن مجید میں، کم از کم مساجد میں، مدارس میں، جہاں ضرورت ہو وہاں مصاحف کی تقسیم کر دیجئے، وہاں مصحف رکھوا دیجئے، وہاں قرآن مجید کا جو نسخہ ملتا ہے وہ رکھوا دیجئے. آج کے ہمارے اس دور میں 300-400 روپے میں مصحف اچھی شکل میں ملتا ہے. ہم قرآن مجید جو مصحف کہتے ہیں وہ لا کر مساجد میں رکھ سکتے ہیں، کم از کم ہم اتنا تو کر سکتے ہیں. اب شکایتیں کرتے رہیں، ہمارے عزائم بلند نہ ہو، ہمارے حوصلے بلند نہ ہو، ایک مرتبہ ہم کسی ہوٹل میں کھانے کے لیے چلے جائیں، 5-7 ہزار روپیہ سے پہلے ہم اٹھ کے وہاں سے نہیں آتے. 300-400 روپیہ خرچ کر کے آپ اتنی نیکیاں حاصل کر سکتے ہیں جو آپ کے وہم و گمان میں بھی نہیں آ سکتی. ایک انسان آئے گا، آپ کا رکھا ہوا مصحف کھولے گا، قرآن مجید پڑھے گا، وہ چلا جائے گا مصحف بند کر کے، دوسرا آئے گا وہی مصحف پڑھے گا، لگاتار آپ کی نیکیاں بڑھتی جائیں گی. ڈھونڈیا ایسے مدارس، ڈھونڈیا ایسے مساجد جہاں ضرورت ہے پیسہ خرچ کرنے کی، جہاں ضرورت ہے مصاحب تقسیم کرنے کی. ویسے بچوں کو ڈھونڈیے، کم از کم ان بچوں کو مصاحب دے دیجئے تاکہ ان مصاحب کو کھول کر وہ قرآن مجید پڑھ سکے اور قرآن مجید کا علم حاصل کر سکے اور قرآن مجید یاد کر سکے. نئی نئی جو مساجدیں تعمیر کی جاتی ہیں وہاں جا کر پوچھیے، ذمہ داروں سے بات کیجیے، کیونکہ یہ ہماری آخرت کا مسئلہ ہے، یہ ہماری نیکیاں جمع کرنے والی بات ہے. اگر ہم پیچھے رہیں گے تو کوئی دوسرا آ کے بازی مار جائے گا. ہمیں بازی مارنی چاہیے، ہمیں صفت کرنا چاہیے. وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ، نیکیوں میں آگے ہمیں بڑھنا چاہیے، دوسروں کو آگے بڑھنے کا موقع نہ دے کر ہمیں آگے بڑھنا چاہیے. کم از کم اتنی سہولت، اتنی استطاعت ہمیں سے ہر ایک انسان کی تو ضرور ہوگی کہ ہم کم از کم ایک مصحف مسجد میں لا کے رکھ سکتے ہیں. ایک مصحف 300-400 روپیہ میں مل جاتا ہے، وہ لا کے مسجد میں رکھیں، جتنے لوگ پڑھیں گے صبح شام پڑھیں گے، ساروں کا ثواب آپ کے حق میں لکھا جائے گا انشاءاللہ. بھائیوں، آج کے اس خطبہ جمعہ میں مجھے جو بات آپ کے سامنے رکھنی تھی وہ یہ کہ قرآن مجید اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جہاں ہماری ہدایت کے لیے اتارا ہے، ہماری رہنمائی کے لیے اتارا ہے، اسے قرآن مجید کو پڑھ کر ہم ہماری جنت کا راستہ آسان بنا سکتے ہیں. اسے قرآن مجید کے ذریعے سے خدمت کر کے ہم ہماری جنت کا راستہ آسان بنوا سکتے ہیں. وہ یہ کہ سب سے پہلی اور سب سے اہم اور سب سے بڑی بات وہ یہ کہ ہم اپنے بچوں کو، اپنے ماتحت رہنے والوں کو قرآن مجید حفظ کروائیں، قرآن مجید یاد کروائیں، مکمل قرآن مجید یاد کروائیں. آپ اندازہ نہیں لگا سکتے اس کا اجر و ثواب کتنا لکھا جائے گا. سورہ فاتحہ اگر آپ گنتی میں بھی گن لیں آپ سے خطا ہو سکتی ہے، مگر نبی نے وعدہ کیا الف لام میم ایک حرف نہیں ہے، ولکن نقول الف حرف ولام حرف ومیم حرف. الف لام میم یہ تین حروف ہیں، کم از کم 30 نیکیاں اس پر لکھی جاتی ہیں، اور زیادہ کتنی ملیں گے اللہ کے علاوہ کوئی جانتا بھی نہیں ہے. اپنے بچوں کو حافظ قرآن بنائیے، اس کا اعزاز قیامت کے دن اور اتنا روشن تاج آپ کے سر پر، اتنا روشن لباس آپ کے بدن پر پہنایا جائے گا جس کی روشنی سورج کے برابر ہوگی، اور اس لباس کی قیمت پورے دنیا والے بھی مل جائے نا تو ادا نہیں کر پائیں گے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. دوسرا ذریعہ، دوسرا طریقہ جس کے ذریعے سے ہم ڈھیر ساری نیکی حاصل کر سکتے ہیں وہ یہ کہ ہم کسی بچے کی کفالت کریں. جو بچہ قرآن یاد کر رہا ہے، جو بچہ قرآن مجید کی تعلیم حاصل کر رہا ہے، اس بچے کی ہم کفالت کریں، اس پر اپنا پیسہ خرچ کریں، ان مدارس کو ڈھونڈیں جہاں قرآن مجید سکھایا پڑھایا جاتا ہے، ان مساجد کے ذمہ داروں کے پاس جائیں، پوچھیں اور ان سے درخواست کر کر ہی صحیح ایک بچے کی کفالت لے لیں، ایک بچے کی ذمہ داری اپنے آپ پر لے لیں کہ وہ بچہ جب تک جتنی اس کی زندگی ہوگی، جتنے لوگوں کو وہ
سکھائے گا جتنا وہ خود سیکھے گا سارے لوگوں کی نیکیاں آپ کے حق میں انشاءاللہ لکھی جائیں گی. اگر آپ کے پاس اتنی استطاعت اور طاقت بھی نہیں ہے تو کم از کم اتنا ضرور کیجئے کہ ایک مصحف قرآن مجید ایک مصحف لا کر مساجد میں رکھ دیجئے تاکہ لوگ قرآن مجید مساجد میں پڑھتے ہیں مدارس میں پڑھتے ہیں یا کم از کم اگر کسی کے گھر میں یہ ضرورت ہے تو وہ ضرورت پوری کر دیجئے. الغرض کہ اس قرآن مجید کے ذریعے سے ہم ڈھیر ساری نیکیاں حاصل کر سکتے ہیں اور اپنی جنت کا راستہ آسان بنوا سکتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں جہنم سے عذاب قبر سے نجات دلوائیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ مسلمانوں کی مدد فرمائیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ دنیا کے جس خطے میں بھی مسلمانوں پر ظلم کیا جا رہا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ مسلمانوں کے لیے کافی ہو جائے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنی مدد جلد از جلد نازل فرمائیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ مسلمانوں کے حق میں ناصر و حامی بن جائیں. اور جو دشمن مسلمانوں کو تکلیف پہنچانے کا ارادہ کرتے ہیں یہ تکلیف پہنچا رہے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کو ہدایت دے. اگر ان کے حق میں ہدایت نہیں ہے تو اللہ ان کو نیست و نابود کرے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد.